देखें, ये पेन गलती कर सकता है, लेकिन ये पेंसिल नहीं कर सकती, क्योंकि इसके पास एक बहुत अच्छा दोस्त है। और वो है इरेजर। जी हाँ, अच्छा दोस्त वही होता है जो आपकी गलतियों को मिटाता और आपको परफेक्ट इंसान बनाता है। जो साथ रहे हर मंजिल में, वो यार भुला दे हम कैसे।